दरवाजे पर आकर गिरी सूखी पत्तियां बदलते मौसम का एहसास कराती हैं। पेड़ों ने अपनी शाखों से पत्तियों को छोड़ना शुरू कर दिया है। एक मौन आदेश हवा की सरसराहट के साथ उन्हें मिलता है। वे सर झुकाकर बिना किसी प्रतिवाद के आज्ञा पालन में जुड़ जाते हैं और हमें सुनाते हैं वसंत के आगमन का सुखद संदेश। ठिठुराती ठंड की विदाई का फरमान। सूखी पत्तियां मिट्टी के घर में समाहित होकर नई कोपलों की पोशाक होंगी। पेड़ों के आंचल फिर से भर उठेंगे। नए परिधानों में सजकर मौसम फिर जश्न मनाएगा। उसके जश्न में शामिल होंगे फागुनी गीत। कुदरत रंग बदलती हर बार, उसका बदलना हमारे लिए होता है। सूखी पत्तियां भी अपना अस्तित्व मिटाती हैं पेड़ों की हरियाली के लिए। पेड़ हरे होकर थके हरे प्राणियों के विश्रांति स्थल बनते हैं। कड़ी धूप में छांव के लिए तैयार रहते हैं। सब मानो एक दूजे के लिए ही अपना जीवन अर्पण करते दिखाई देते हैं, किंतु हमने इस भाव से अपने को शायद दूर कर दिया है। हम उन सब को केवल अपने लिए ही बनाए रखना चाहते हैं। हमने अपनी सुविधा के हिसाब से उस पेड़ को काट छाट कर बोनसाई बना दिया है। हमने कुल्हाड़ी बनाई उन शाखों के लिए जो छाया बनकर शीतलता देते हैं। शाखाएं कटती गई, पेड़ ठूठ बन गए, जंगल कंक्रीट का शहर हो गया, हवा धुआं बन गई और हम मशीन बन गए। इन सब के बावजूद हमारे भीतर कहीं मौसमी गीत बचा रहा है, जिसकी प्रेरणा से हम आज भी स्वागत करते हैं इस मौसम का। हल्की हवा बहती है और पेड़ सहजता से सूखे पत्ते छोड़ते हैं। नई कोपलें कहीं कहीं किसी डाल की छोर पर दिखाई देती हैं। सब एक सुखद परिवर्तन का एहसास कराती हैं और होठ गुनगुनाने लगते हैं। प्रेम का कोई भूला बिसरा गीत। दूर कहीं बजते नगाड़े फागुनी गीतों के साथ स्वागत कर रहे हैं। वासंती बयार फागुनी गीतों को अपने साथ बहाकर मुग्ध कर रही है। पलाश लाल लाल फूलों से कुदरती कैनवास में मानो कोई नई चित्रकारी कर रहा है। यह ऋतुराज है, ऋतुओं के राजा है। इनकी बादशाहत जंगलों में दिखती है और इनके आने पर हर पेड़ उनके अभिनंदन के लिए अपनी पूरी कला सामर्थ्य के साथ अपनी देहरियाँ सजाते हैं। हमारी कविता की गंगा भी इसके मृदुल स्पर्श से निकलती है, जो मन प्रांतर को अलौकिक आनंद में ले जाती है। नव सृजन के अपूर्व सुख का आभास दिलाती है। जंगलों में ऋतुराज बसंत के दरबार की सजावट देखते ही बनती है। उस दरबार का दृश्यावलोकन कर कितने कवियों ने अनगिनत पन्ने स्याह किए हैं। आज हमने उनके राज्य में अनाधिकार प्रवेश किया है। हमने अपनी बढ़ती जरूरतों की खातिर और लालच के वशीभूत होकर उसे उजाड़ने में कोई कसर बाकी नहीं रखी है। उसके उजड़ने पर अब हम उसे बोनसाई कर गमले में सजाकर अपने आंगन में उसे निहार रहे हैं। पत्तियों के बदलते खूबसूरत रंगों को प्लास्टिक की नकल में उतार कर हमने अपनी बैठक सजाई है। कागज के फूलों से हमने अपने आंगन सजाया है। कोयल की कूक वाली बिजली की घंटी लगाई है। हमने कुदरती उपहारों को अतीत में होने वाली कोई बात बना दी है। आंगन में फुदकती चिड़िया, हरियाए नीम पीपल आम बरगद, उन पर न जाने कितने पंछियों का बसेरा, तालाब के किनारे घुटने भर पानी में ध्यान लगाए बगुले, ये सब शहरों के लिए सपने की तरह हो गए हैं। कलीसी जीवन से दूर होकर आधुनिकता को हमने गले लगाया था। आज कंक्रीट की गलियों, मशीनों, मोटर गाड़ियों का कोलाहल हमें उन्हीं आवाज़ को फिर से सुनने के लिए बेचैन करता है, जिनसे ऊब कर हमने शहर की ओर रुख किया था। हम इन जंगलों से बचकर शहरों का निर्माण किए थे अपने सुकून के लिए, पर आज इन्हीं शहरों से हमारा सुकून कहीं दूर चला गया है। पहाड़ों, नदियों और बहते झरनों के साथ झूमते गाते पेड़ों और पत्तियों को कुदरत के परिवर्तन चक्र के स्वागत के लिए जीवित रखना ही होगा, क्योंकि उनके जीवित रहने पर ही हम सलामत रह सकते हैं। उन्हें गंवाकर नकली एहसासों के साथ हम जीवित नहीं रह पाएंगे। कुदरत सह अस्तित्व के नियम पर चलती है। इस सच को हमें मानना ही होगा। केवल हम ही रहें और बाकी कोई ना रहे, ये सोचना हमारी भयंकर भूल है। सबकी सलामती में ही हमारी सलामती है। मेरे आंगन में अगर गौरैया आती है तो मुझे एक बड़ी उम्मीद दिखाई देती है। वो गौरैया प्रकृति का संदेश लेकर आती है कि प्रकृति ने अभी भी उम्मीद नहीं छोड़ा है। मुझे इस कंक्रीट के जंगलों में गौरैया के लिए एक छोटा सा घोंसला भी बनाना होगा। मेरे सीमेंट की दीवारों पर गौरैया फुदकती रहेगी, यही मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सुकून है। आइए गौरैया के लिए 2 दाने और एक कटोरे में पानी रख दें आंगन के मुंडेर पर। गौरैया आएगी, कुदरत हंसेगी और हमारी ज़िंदगी सुकून से भर जाएगी।